नमस्ते दोस्तों, स्वागत है श्रीमती जी की रसोई में। आज हम बनाएंगे गुड़ की चाय। गुड़ की चाय पीना तो सभी को बहुत पसंद है क्योंकि गुड़ चीनी से ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन गुड़ की चाय बनाते टाइम सभी को एक ही शिकायत होती है कि गुड़ की चाय बनाते हैं तो वो फट जाती है। तो आज हम जिस तरीके से गुड़ की चाय बनाएंगे वो टेस्टी तो बनेगी ही और फटेगी तो बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए बनाते हैं गुड़ वाली चाय। इन्हें बनाने के लिए हमें चाहिए 2 कप दूध, आधा कप पानी, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 लौंग, 2 इलायची, 1 चम्मच चाय पत्ती और गुड़। तो चलिए बनाते हैं। गुड़ की चाय बनाने के लिए हमें 2 बर्तन चाहिए। एक बर्तन में हम आधा कप पानी डालेंगे। ये हम 2 कप चाय बना रहे हैं। और दूसरे बर्तन में हम 2 कप दूध डालेंगे। ऐसे चाय बनाने से बिल्कुल भी नहीं फटेगी। 2 कप दूध डाल लिए। अब हम एक साइड गैस पे पानी चढ़ाएंगे, एक साइड दूध। दोनों को गर्म होने देते हैं। पानी गर्म होने के बाद चाय पत्ती डालेंगे। अदरक, लौंग, इलायची को कूट लेंगे। इन्हें चाय में कूट कर डालेंगे। पानी में चाय पत्ती उबल रहा है, इसमें हम अदरक, इलायची और लौंग डाल देंगे। 2 कप चाय के लिए हमारा आधा ही गुड़ लगेगा, तो चाय पत्ती में हम आधा गुड़ को तोड़कर डाल देंगे। अब इन्हें हम चलाते हुए पका लेंगे, गुड़ अच्छे से मेल्ट होने तक। गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है और चाय उबल रही है। देखिए फ्रेंड्स, दूध में भी बॉयल आ गया है, दूध भी उबल रहा है। यहाँ पे दोनों सेम टेम्परेचर पे है। अब यहाँ पे दूध मिक्स करेंगे। दूध मिक्स करने के बाद इन्हें हम थोड़े से चलाते हुए पका लेंगे। ऐसे चाय बनाने से कितना भी उबालिए बिल्कुल भी नहीं फटेगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इनको 4-5 उबाल आने तक पका लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, गुड़ की चाय में थोड़ी सी कम चाय पत्ती डालें, गुड़ की वजह से, नहीं तो चाय की कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगी। चाय हमारा 4 से 5 उबाल हो गया है और चाय बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब हम इन्हें छान लेंगे। ऐसे चाय बनाइएगा तो आपको बहुत ही पसंद आएगी। देखिए फ्रेंड्स, चाय को हम छान लिए हैं। परफेक्ट 2 कप ही चाय हमारी बनी है। आप इस ट्रिक एंड टिप्स को फॉलो करके गुड़ की चाय बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं फटेगी। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो चाय बनाइए और पीजिए और अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। श्रीमती जी की रसोई को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।